तो भाई देख सकते हैं हेल्पर देखे ट्रैक्टर फुल सीख गया। और भाई मशीन तो ये देखिए सीख ही गया है। आप लोगों ने इसकी वीडियो नहीं देखी तो वीडियो को जाकर देखें। और अब इसके लिए ट्रैक्टर सिखाया गया है, क्योंकि 25,000 का ऑपरेटर भी बन गया। और भाई अगर ये ट्रैक्टर चलाएगा तो ट्रैक्टर भी ये चला सकता है अपनी लाइफ में। देखिए बिल्कुल आप बैक करेगा, कोई नहीं बताएगा, इसके आसपास कोई नहीं है। और बैक करके लेके जाएगा और खाली करके आएगा। ये देखिए।